દીવ જિલ્લા કલેક્ટર સલોની રાયે પણ કોરોનાની ગંભીરતાને લઈને પ્રેસ કોન્ફરન્સ યોજી લોકોને સાવચેત રહેવા, લોકડાઉન રહેવા માટે અને અફવાઓથી દૂર રહેવા માટે અપીલ પણ કરી હતી. સાથે સાથે દીવની વર્તમાન પરિસ્થિતિ વિશે જાણકારી પણ આપી હતી. દીવ આરોગ્ય વિભાગ કોરોના વાયરસની સામે લડવા સક્ષમ છે તે પણ જણાવ્યું હતું. દીવ જિલ્લા કલેક્ટર શ્રીમતી સલોની રાય દ્વારા કોરોના વાયરસની ગંભીરતાને લઈ પ્રેસ કોન્ફરન્સ યોજી જરૂરી સૂચનો આપવામાં આવ્યા. જે અંતર્ગત તેમણે મીડિયાને જણાવ્યું હતું કે કોરોના વાયરસને લઈને ખાસ લોકોને સુરક્ષા હેતુ દીવને લોકડાઉન કરવામાં આવ્યું છે અને દીવની જનતાએ અફવાઓથી બચવા સૂચનાઓ આપ્યા. તેમણે જણાવ્યું કે ભારતમાં કોરોના વાયરસ બીજા સ્તર પર છે ત્યારે તેને આગળ વધતા અટકાવવા માટે લોકોમાં જાગૃતતા ખૂબ જ જરૂરી છે, જેથી લોકોએ ઘરમાં જ રહેવું, બહાર નહીં નીકળવું અને પોતાની અને પરિવારની સુરક્ષાને ધ્યાનમાં લઈ સાવચેતીના ભાગરૂપે ઘરની બહાર નહીં નીકળવું, જેથી કરી કોરોના વાયરસથી સંપૂર્ણપણે દીવને સુરક્ષિત રાખી શકાય અને કોરોના વાયરસની ગંભીરતાને લઈને જરૂરિયાત પ્રમાણે તૈયારીઓ દીવ આરોગ્ય વિભાગ દ્વારા પણ કરી દેવામાં આવી છે. દીવ કલેક્ટર દ્વારા લોકોને ખાસ લોકડાઉનને ગંભીરતાથી લઈ પાલન કરવા અપીલ કરવામાં આવી રહી છે. વધુમાં તેમણે જણાવ્યું કે દીવમાં કોઈ પણ કોરોના પોઝિટિવ કેસ નથી અને ખાસ કોરોનાને લઈ દીવમાં 5 ક્વોરન્ટાઇન સેન્ટર બનાવવામાં આવ્યા છે. સાથે આઇસોલેશન વોર્ડ પણ તૈયાર કરી દેવામાં આવ્યા છે અને મેડિકલ ટીમ પણ તૈયાર છે. દીવમાં કોઈ કોરોના પોઝિટિવ દર્દી આવે તો તેને કઈ રીતે ટ્રીટમેન્ટ કરવું તેને લઈ દીવ આરોગ્ય વિભાગ દ્વારા મોક ડ્રિલ પણ કરવામાં આવી રહી છે. સાથે દીવમાં કોરોના વાયરસ પોઝિટિવ કેસ અંગે અફવાઓ ફેલાવવામાં આવી રહી છે, તે માત્ર ને માત્ર અફવાઓ છે. અત્યાર સુધી દીવમાં એક પણ કેસ કોરોના પોઝિટિવ નથી, માટે દીવ કલેક્ટર દ્વારા ખાસ અપીલ કરવામાં આવી રહી છે કે ખોટી અફવાઓ ફેલાવવાનું બંધ કરો અને લોકોને પણ ખોટી અફવાઓ તરફ ધ્યાન ન આપો અને કામ સિવાય ઘરની બહાર ન નીકળવું, તેમજ પોતાના ઘરમાં જ બેસી સુરક્ષિત રહીને દીવ પ્રશાસન તેમજ પોલીસ વિભાગને સહયોગ આપવા ખાસ અપીલ કરાઈ. મીનાક્ષી ગઢવી, ZSTV, દીવ. દીવ મેં લોકો સે હમ લોગો કા યહી કહેના હૈ કી કિસી ભી તરહ કે રૂમર મે ના બિલીવ કરે, જો ભી ઇન્ફોર્મેશન આયેગી આપકો ઓથેન્ટિક સોર્સેસ સે આ જાયેગી. ગવર્નમેન્ટ ઓફ ઇન્ડિયા કા પોર્ટલ હૈ, વહાં પે કન્ટિન્યુઅસલી વો અપડેટ કર રહે હૈ કિતને કેસેસ આ રહે હૈ, તો યે રૂમર્સ આપસ મે આપ લોગ ના ફેલાએ. और साथ ही साथ जो लोग भी होम क्वारंटाइन हैं, आप उनको इस तरह से ना रखें कि वो पॉजिटिव हैं. उन लोगों को आइसोलेशन के लिए रखा गया और 14 दिन तक हमें उनके सिम्टम्स को मॉनिटर करना है. तो आप लोग सब पैनिक मत करिए, हमें सब के साथ में प्रिपेयर्ड रहना है, मगर पैनिक नहीं करना है. तो ये आज आप लोगों से इसीलिए हम एड्रेस करना चाहते थे, क्योंकि हमारी नॉलेज में आ रहा था कि यहाँ पर कुछ रूमर्स चल रहे हैं, तो उसी को अवॉइड करने के लिए अभी तक दीव में कोई भी केस नहीं है. और अगर हमें पूरा लोगों का सहयोग रहेगा तो आशा रखते हैं कि यहाँ पे कोई भी केस ना रहे. आज से दीव डिस्ट्रिक्ट में भी लॉकडाउन के ऑर्डर्स कर दिए गए हैं और चेक पोस्ट पे भी बहुत ही रिस्ट्रिक्टेड एंट्री रहेगी, ताकि जो सिर्फ एसेंशियल आइटम्स हैं तो उन्हीं लोगों की एंट्री दीव के अंदर होगी. साथ ही साथ सारे होटल्स, बार्स, रेस्टोरेंट्स, सारी नॉन एसेंशियल दुकानें सब बंद कर दी गई हैं. लोगों से हमारी यही अपील है कि वो इस लॉकडाउन को बहुत सीरियसली लें, क्योंकि ये आने वाले कुछ टाइम हमारे लिए सबसे क्रूशल होगा. अभी हम फेज 2 में हैं और अगर हमने इस वक्त सावधानी नहीं बरती तो हम फेज 3 में जा सकते हैं, जिसमें बहुत कॉन्सिक्वेंसेस बहुत सीरियस रहेंगे. तो लोगों से हमारी यही अपील है कि वो घर में रहें, अपने घरों में सुरक्षित रहें और पर्सनल हाइजीन बनाए रखें और लोगों से दूरी रखें. और जब अगर उनकी कोई बहुत एसेंशियल ज़रूरत हो, सिर्फ वो तभी घर से बाहर निकले या उनको कोई किसी भी तरह के सिम्टम्स महसूस हो रहे हों, तब वो घर से बाहर निकले. और जितने भी लोग होम क्वारंटाइन हैं उनसे भी हम लोगों की अपील है कि अपने घरों में भी आप बिल्कुल आइसोलेटेड रहें, ताकि आपके घर वाले इन्फेक्ट ना हो अगर कोई भी पॉसिबिलिटी रहती है. दीव में अभी तक कोई पॉजिटिव केस नहीं आया है और इस लॉकडाउन को हम स्ट्रिक्टली एनफोर्स करेंगे, ताकि हमारी आशा रहे कि दीव में कोई भी पॉजिटिव केस ना हो. तो हम लोगों की सब लोगों से अपील है कि वो सेफ रहें और अपने घरों में रहें और सोशल डिस्टेंसिंग को बनाए रखें. सेक्शन 144 पूरी डिस्ट्रिक्ट में लग गया है, इसके बाद कोई भी बंदा अगर किसी भी तरह की
गैदरिंग हमें देखने को मिलती है, तो स्ट्रिक्ट एनफोर्समेंट की जाएगी। तो हम आशा रखते हैं कि इसमें प्रशासन का पूरा पूरा सहयोग लोगों की तरफ से मिलेगा। दीव में हमने 5 क्वारंटाइन सेंटर्स डेजिग्नेट कर लिए हैं और साथ ही साथ गवर्नमेंट हॉस्पिटल में आइसोलेशन वार्ड भी रेडी है। मेडिकल टीम्स को भी पूरी SOPs दे दिए गए हैं कि अगर कोई किसी भी तरह का पॉजिटिव पेशेंट आता है तो उससे किस तरह से डील करना है। मॉक ड्रिल भी करवाई गई थी संडे को, तो मेडिकल टीम हमारी पूरी 24/7 लगी हुई है कि हमारी किसी भी तरह की कोई भी एडवर्स सिचुएशन ना आए। बहुत तरह की अफवाहें हैं लोगों में कि एक तरह पहले था कि अगर टेम्परेचर्स बढ़ेंगे, गर्मी आएगी तो फ्लू चला जाएगा, मगर सऊदी अरेबिया का एक्सपीरियंस देख के जहाँ पे कंटिन्यूसली 40 डिग्री से ऊपर टेम्परेचर चल रहा है वहाँ पे भी वायरस के केसेस आ रहे हैं। तो ऐसा नहीं है कि टेम्परेचर बढ़ने से कोरोना वायरस नहीं अफेक्ट करेगा, या जो यूथ हैं उन्हें लग रहा है कि हमें कुछ नहीं होगा, हम लोग हेल्दी हैं, तो ये भी एक बहुत बड़ी मिथ है। क्योंकि ना ही आप अफेक्ट हो सकते हो, मगर साथ ही साथ जो वल्नरेबल हमारी पॉपुलेशन है, ओल्ड एज है या बच्चे हैं, आप कैरियर हो सकते हैं, आप ट्रांसमीटर भी हो सकते हैं, आप उनको इन्फेक्ट कर सकते हो। और उनमें इम्यूनिटी, जिन भी लोगों में इम्यूनिटी लो है या जिनको किसी भी और तरह की डिजीज़ है, कोई कार्डियोवैस्कुलर डिजीज़ है, किसी को PP की प्रॉब्लम है, डायबिटीज़ की प्रॉब्लम है, ऐसे लोग हाई वल्नरेबिलिटी ग्रुप में आते हैं। तो उन लोगों को अगर यूथ खुद अफेक्ट नहीं भी हो, मगर वो इन हाई वल्नरेबल पॉपुलेशन को बहुत ज़्यादा इफेक्ट कर सकते हैं, तो उनकी रिकवरी के चांसेस बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाते हैं। इटली में जो इतना ज़्यादा डेथ रेट चल रहा है वो इसलिए भी कि उनकी एवरेज एज जो है लोगों की वो 70 के करीब चल रही है, तो ओल्ड एज